बड़े भाई, ये वीडियो में आपका स्वागत है। आज हम 2-4 तरह के टायर दिखाएंगे, साइज बताएंगे, देख लेना। ये हैगा हक्की गुड्डी, ये छोटा साइज है। इसका साइज है 545 22.5, 545 22.5। फ्रंट टायर है, ट्रैक्टर के मोडिफाई करने में मोड़े टायर लगता है। दूसरा ये बड़े बड़े साइज है, ये है 750 60 30.5 16 प्लाई अलायंस का टायर है। चेक करो वीर जी, बड़े भाई चेक करो। छः 655 26.5। ये भी ट्रैक्टर के फ्रंट टायर है, अलायंस का कंपनी है। इसका गुड्डी देख लीजिए, डिजाइन कैसा है। एक टायर नीचे गिरा हुआ है, उठेगा नहीं, वजन बहुत है। इतना किनारी मोटा है कि टायर हिलता है, किनारी नहीं हिलता है, टायर हिलता है। टायर बहुत है यहाँ, रिम भी बहुत है। नमे पुराने टायर, नमे पुराने रिम सभी मिलते हैं। नमे ज़्यादा करके नमे मिलते हैं, पुराने बहुत कम। इधर ये पुराना साइज है सारे। अच्छा, ट्रैक्टर के पास छोटे छोटे सारे टायर हैं। 1945 17, जिसको बोलते हैं 2 फुट्टा टायर, 3 फुट्टा, 2.5 फुट्टा, 1.5 फुट्टा। एक किराए पर मिलते हैं छोटे छोटे टायर, खरीद भी सकते हैं, किराए पर भी मिलता है। दूसरा आ गया इधर गुडियर 16/9/28 बजरा सुपर चैसी टायर है। ये फ्रंट टायर है, 1016 1116 सब बिच्चे ही है। इधर आ गया 670 38 अलायंस का टायर, 670 38। छः 665 28 ये टायर है। ठीक है, वीडियो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब ज़रूर करना वीर जी। बहुत मेहनत से वीडियो बनाते हैं और टायर फिटिंग भी बहुत मेहनत से करते हैं। ये ट्रैक्टर न्यू हॉलैंड 3630। अभी जा रहे हैं हम, गन्ना लोडिंग करेंगे। एक गियर वाला ट्राली है, इसमें गियर लगा हुआ है, देखिए ये गियर वाला है। यहाँ से गियर लगेगा, एक गियर लग जाता है, इधर नीचे करेंगे तो गियर लग जाएगा, इधर ये न्यूट्रल हो जाता है। ट्राली में बहुत हैवी टायर लगा हुआ है। साढ़े 18 फुटी ट्राली है। अभी हम गन्ना लोडिंग करवाएंगे जाके। ठीक है, वीडियो में टायर भी दिखा दिया, ट्राली भी दिखा दिया, तो अब गन्ना लोडिंग करेंगे वो हम दिखाएंगे।